ताजा स्वानन न्यूजला, सब्सक्राइब करा बेल वर क्लिक करा बेल क्लिक उल्हासनगरच्या वाल्मिकीनगर परिसरात रविवारी मध्यरात्री किरकोळ वादातून तीन जणांवर जीव हल्ला झाल्याची धक्कादायक घटना समोर आली आहे आता या हल्ल्या प्रकरणी उल्हासनगर पोलिसांनी तीन जणांना अटक केली आहे रविवारी रात्री साहिल छिद्दी बेद याला पूर्व वैमनस्यातून शिविगाळ करण्यात आली होती त्याचा जाब विचारला असता आरोपी अमन तेजी विशाल तेजी अक्षय धामणे आणि त्याच्या साथीदारांनी साहिल बेद विनोद बेद छिद्दीरामत रामत बेद यांच्यावर हा जीव घेण्या हल्ला करण्यात आलाय मेरे उपलब्ध मैं मेरी मम्मी को हॉस्पिटल से डिस्चार्ज दिला के लेके आया था ममता हॉस्पिटल से तो वो टाइम पे वो लोग ने मुझे रुका के मारा मेरे चाचा को गाली गलोच किया मैं उनसे पूछा कि क्यों गाली गलोच कर रहे हो तो उन्होंने पहले मेरे पापा के ऊपर हाथ छोड़ा फिर मेरे ऊपर फिर मेरे चाचा के ऊपर हाथ छोड़ा बोला तो आज तुमको जिंदा नहीं छोड़ेंगे आज तुम लोग को जान से मार के रहेंगे पहले भी होली पे भी प्लानिंग बनाया था मेरे को मारने के लिए तो वो टाइम पे भी मैं बाहर चला गया था मैं बोला साइकिल किसी से झगड़ा करना हाँ जानता हूँ घर के पास में रहते अमन तेजी विशाल तेजी करण तेजी अर्जुन तेजी और नासिक के तीन लड़के उनमें एक का नाम आर्या धाम ने और ये सब प्लानिंग करके किया गया है इसमें प्लानिंग में विक्यू उज्जिनवाल राजेश खेरालिया और सुरजीत पंजाबी सुरजीत पंजाबी ने पहले भी मेरे दोस्त पे हमला कराया चिंकू पे और अभी हमें इतना लगने के बाद भी मेरे पप्पा भी आईसीयू में एडमिट है मीरा हॉस्पिटल में मुझे भी यहाँ लगा है आप देख सकते हो मेरे चाचा भी वहाँ पर एडमिट है उनको भी सर में लगा है फिर भी पुलिस वालों ने क्रॉस कंप्लेन लिया है बल्कि उनको कुछ लगा भी नहीं है ये।, ये मुझे नहीं पता पुलिस से क्या मांग करते पुलिस से हम यही मांग करते कि हमें न्याय दो बस पुलिस प्रशासन से मैं हाथ जोड़ के एक ही विनती करता हूँ कि जो भी हमें न्याय दिलाई है बस जिनने हमें इतना मारा है जिन लोगों ने हमारा केस उनके ऊपर छोड़ के उल्टा हमारे सात वालों को अरेस्ट किया जा रहा है क्रॉस कंप्लेंट कर दी है बल्कि उनको तो कुछ हुआ भी नहीं है लगा तो सब हमको है। तकलीफ में हम हैं फिर भी उन्होंने क्रॉस कंप्लेंट किया है आरती सिद्धि बैग रात ग्यारह बजे हमारे यहाँ पे लड़ाई हुई है उसमें मेरे पति मेरा बेटा मेरे देवर जख्मी हुए हैं और उनको ऐसे बोला गया सामने वालों ने जिन्होंने मारा है कि अभी के अभी जिंदा काट देंगे तुम लोग को गंभीर हालत में मेरे पति मेरे मेरा बेटा मेरे देवर और जो आरोपी है उनमें से तीन को पकड़ा है और मुख्य आरोपियों का नाम दबाया जा रहा है उनको लिया नहीं जा रहा है उनका नाम नहीं लिया जा रहा है हमारी यही गुजारिश है पुलिस वालों से कि भाई हमको न्याय दे हम उनके भरोसे बैठे हमको न्याय चाहिए कल को अगर हमारे घर में कुछ कम ज़्यादा होता है मेरे हस्बैंड की हालत इतनी सीरियस है कल को कुछ कम ज़्यादा होगा हमको न्याय पुलिस वाले ही देंगे और कहाँ से मिलेगा हम यही अपील करते हैं पुलिस वालों से कि हमको न्याय दे मुख्य आरोपियों को पकड़े और उनको जेल में डाले मुख्य आरोपी है उनको नहीं पकड़ रहे हमारे बच्चों के दोस्तों को उठाया जा रहा है बिना मतलब के पूछताछ करने के लिए ये कौन सी न्याय की बात है और ये पूरी प्लानिंग करी हुई है मेरे बच्चे को देवर को मारने की मेरे हस्बैंड को मारने की इनकी होली से पहले से प्लानिंग चालू है और प्लानिंग में जो शामिल है उनका नाम दबाया जा रहा है मेरी यही दरखास्त है भाई हमको न्याय दो बस न्याय तो मेरे हस्बैंड की इतनी हालत क्रिटिकल है वो बोल भी नहीं पा रहे वो मेरा बच्चा उधर सेंटर में पड़ा है मेरे देवर को इतनी लग गई है क्या कर रहे है? बस गरीब बच्चों को उठा रहे जिन्होंने किया उनको उठा भी नहीं रहे लोग आता या प्रकरणी उल्हासनगर पोलीस ठाण्यात परस्पर विरोधी गुन्हे दाखल करण्यात आले असून तीन जणांना अटक करण्यात आली आहे दरम्यान उल्हासनगर शहरात काही दिवसात गंभीर स्वरूपाच्या गुन्ह्यात वाढ झाली असून या ठिकाणी कायदा सुव्यवस्थेचा प्रश्न निर्माण झाल्याचं बोललं जात आकाशहाने आकाश स्वानंद मीडिया उल्हासनगर ताज्या घडामोडींसाठी स्वानन न्यूजला सबस्क्राईब करा आणि बेल आयकॉनवर क्लिक करा